तो घर वालों ने बताया है कि एक मसला बन गया है। मसला क्या बना है कि हमारा फ्रिज हो गया ख़राब। तो हमने ख़राब क्या हुआ है कि भाई उसमें जो फ्रिज ऑन करो हीट फेंकता है ना, हीट फेंकता था। तो ये हम फ्रिज के बाहर है। तो अभी आपको मैं चेक कर था है था नहीं है, सॉरी। ये अब हमने मसला ये है कि भाई इसे ऑन करो ना, ये वाली जगह है, यहाँ से वो जो सामने वाली जगह आती है वहाँ से सारा फेंकता है हीट, गर्माइश पैदा कर रहा है ना। पता नहीं इसका क्या मसला बना है। तो एक दो बंदे ने कहा इसका कंप्रेसर का इशू है। तो हमने कहा कंप्रेसर हमने इसका नया ले भी लिया तो फ़ायदा नहीं है वो ना, क्योंकि वारंटी तो इसकी ख़त्म हो चुकी है। तो फिर हमने क्या किया, हमने कहा चलो अब तो फिर यही है, हम फ्रिज ले लेते हैं ना नया। तो फिर हमने याद आया क्योंकि हमारे पास तो नया एक फ्रिज ऑलरेडी पड़ा हुआ है, पिन डब्बा पैक। तो अभी हम उसकी अनबॉक्सिंग करेंगे क्योंकि मेरी वाइफ लेके आई थी ना अपने मायके से। तो अभी हम उसे करेंगे अनबॉक्सिंग। तो मैंने क्या आपको दिखाऊं कि वो भी कौन सी कंपनी का है, देखते हैं। मैंने तो देखा हुआ है कौन नहीं भी था, देखता हूँ। ये है इसका इन्वर्टर है ना, बेल का, ये बेल का ही है। वो अभी मैं से अनबॉक्सिंग करेंगे। अभी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये है बेल का गिलास डोर में। और ये हमारी मिकी आ गई। हेलो मिकी। और इसका रूम इस तरीके से करके अंदर का है। बिस्मिल्लाह। और ये भी इस तरफ है। तो अभी तो हमने इस क्योंकि इसे रखा था नीचे, चौकी थी इसकी, चौकी के ऊपर। अभी तो हम इसे 2 घंटे नहीं ऑन करने लगे हैं। ये लगाइए टूटी, ये पेपर लगा है, वो नीचे मार्बल के खुद ही मैंने लगाया है ढकने। ये हुआ है काम।